Enemies ahead. Enemy down. दजिए बेलन देना। काय तो करतोस ते? खोपड़ी तोड़ साले का। खोपड़ी। हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। होप सो गाइस आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। आज मैं खेलने वाला हूँ ड्यूअल मैच। हालांकि आज की वीडियो गेम प्ले की नहीं है। आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि आपको चिकन मास्टर का टाइटल कैसे अचीव करना चाहिए और थोड़ी स्ट्रैटेजीज भी बताऊँगा कैसे आप अचीव कर सकते हो। मैं पिछले बार भी एक वीडियो डाला था यूट्यूब पे कि चिकन मास्टर कैसे अचीव करना चाहिए, लेकिन उस वाली वीडियो पे मैं पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाया, लेकिन अब पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहले यहाँ पे 2 बंदे हैं, इन लोगों को क्लियर करने के बाद आपको पूरा इन्फॉर्मेशन एक एक करके सब कुछ बता दूंगा और थोड़े स्ट्रैटेजीज भी बताऊंगा कि कैसे आपको ये अचीवमेंट मिलेगा। Right now, representing India, bitch, I'm straight on a hill. I'm representing India, bitch, I'm straight on a hill. I'm representing India, bitch, I'm straight on a hill. Hands on pill, hands on pill, give me the beat. I'm gonna kill, I'm gonna kill, I'm gonna chill, I'm gonna do what I just feel. You people busy complaining, I'm paying expensive bill. If you think that I am stupid, bitch, better go and check your skill. All these druggies saying they are rappers, go and pop your place. Wait, let me take my flow fast. Right now, I'm doing still fast so that I can take long breath, pick it up, I'm gonna throw that. पहले आते हैं असल्ट राइफल पे M416 और AKM और स्कारल और ग्रोजा, ये पूरे यूज़ कर सकते हो। क्लोज रेंज पे ग्रोजा यूज़ करो और मिड रेंज पे और लॉन्ग रेंज पे M416 यूज़ कर सकते हो आप, क्योंकि इजीली ठोक सकते हो सोलो पे एनिमीज़ को। और नेक्स्ट आते हैं SMG पे। SMG गन आप थॉमसन और UMP ले सकते हो, क्योंकि थॉमसन पे एक्सटेंडेड मैगजीन लगने पर 50 शॉट्स आते हैं और UMP 9 पे 40 शॉट्स। तो आप क्लोजिंग पे इजीली एनिमी को मार सकते हो अगर हेड पे एम करे तो। फिर सामने वाले बंदे के पास कोई भी गन हो सकता है, सो ज़्यादा से ज़्यादा हेड पर एम करने की ट्राई करो। और नेक्स्ट गन आता है शॉट गन, जो कि S12 के, जो कि बहुत ही OP गन है, क्योंकि क्लोज रेंज पर सबकी फाड़ देता है और आप एनिमी को ईजिली ठोक सकते हो। और अब आते हैं नेक्स्ट गन के पास, जो कि लाइट मशीन गन है। अब M249 को ही चूज़ करो, जो कि ड्रॉप गन है, क्योंकि क्लोज रेंज पर भी डैमेज उसका ज़्यादा ही है और लॉन्ग रेंज पर भी अगर आपको रिकॉइल कंट्रोल आता है तो डैमेज बहुत ही ज़्यादा है। अगर DP चूज़ करते हैं तो क्लोज रेंज पर बहुत ही छट्टी है वो गन और लॉन्ग रेंज पे थोड़ी ठीक ठाक है, सो आप इजीली एनिमी को ठोक सकते हो। और नेक्स्ट आता है ग्रेनेड, जो कि बम। ग्रेनेड से किल करना मतलब थोड़ी सी दिक्कत होती है, क्योंकि जोन कहाँ पे भी बन सकता है। लास्ट जोन ओपन में बन सकता है और एक घर पे भी बन सकता है। अगर घर पे बन गया तो आप इजीली एनिमी को मार सकते हो, अगर ओपन में बना तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। सो गाड़ी लेने की प्रेफर करो, गाड़ी को फोड़ के कवर बना के तो उस पर एनिमी पर ग्रेनेड की बरसात कर दो, जो कि ईजिली किल हो जाएगा एनिमी। नेक्स्ट वाला वेपन आता है मेले वेपन, जो कि बहुत ही डिफ़िकल्ट है इसे किल करने का। मैंने खुद टीम अप करके एनिमी को मारा था, क्योंकि बहुत ही डिफ़िकल्ट है पैन से मारने के लिए एनिमी को, सो इसलिए मैं टीम अप करके इजीली किल कर पाया एनिमी को। तो आप क्या कर सकते हो, ट्राई करो या फिर टीम अप करके मारो, जो कि आपसे हुआ सकता हुआ जो कि कर दो। Enemy down.
और नेक्स्ट वाले गन पे आते हैं पिस्तौल। पिस्तौल में थोड़ी टाइप्स आते हैं, लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कॉर्पियन को ही चूज़ करो क्योंकि इसको एक्सटेंडेड मैग लगने पर 40 शॉट्स आते हैं। और भाई कैसे किल किया वो मैं आपको बताता हूँ। मेरा अपोनेंट था वो जोन के बाहर, मैं जोन के अंदर था और मेरे सामने गाड़ी का अच्छी खासी कवर भी थी, इसलिए मैं उसको डैमेज दे के और जोन का डैमेज भी खाते खाते उसको मैं वो स्कॉर्पियन से इजीली मार पाया। यानी कि उस गन से मारना मतलब बहुत ही मुश्किल है। Bring up voice chat. Form up on me. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemies ahead. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. I got supplies. और नेक्स्ट वाले वेपन में यही है, व्हीकल है, व्हीकल से आप किल करना चाहिए। आप BRDM चूज़ करना सही है क्योंकि सामने वाला एनिमी एक है और वो एक बंदा BRDM को नहीं फोड़ सकता है, इसलिए BRDM से आप उसको ईज़िली कुचल सकते हो, तो वहाँ पे एक ईज़िली किल हो जाएगा आपका। और लास्ट वेपन आती है जो कि बोल्ट एक्शन स्नाइपर आया DMR। अगर आप अच्छे स्नाइपर हो तो आप बोल्ट एक्शन स्नाइपर यूज़ कर सकते हो, जैसे कि AWM M24 और K98। और आप अगर स्नीपिंग में थोड़ी कम हो तो आप DMR यूज़ कर सकते हो, जो कि टैप करके कैसे ना वैसा मार सकते हो आप एनिमी को, इजीली वहाँ पे किल भी हो जाएगा। तो ये सारे के सारे किल्स आपको प्लैटिनम टायर के एबो ही करना है और ये सारे के सारे किल्स लास्ट किल्स ही होने चाहिए, जो कि 10 अलग अलग मैचेस पे 10 अलग अलग वेपन से किल करना चाहिए। देन आपको इजीली चिकन मास्टर टाइटल मिलेगा। Enemies ahead. Form up on me. Enemy down. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. Enemy On my own, down. in the zone. That's the only way Enemies I know. ahead. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me Enemy if I down. yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
I got the break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, thinking fake now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be Stay damned. alert. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. वॉल के पीछे वो I'm alone, I'm alright. It's so cold. बात तो पीछे जा पीछे Enemy. एक आ गया Enemy. Enemy down. जो मैं हिल कर रहा हूँ Enemy. Enemy. Enemy down. तो होप सो गाइस आप सभी लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आज के वीडियो से आपको कुछ नया सीखना मिला है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो अपने भाई के चैनल को, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए बाय।